ये वो डिवाइस है जिससे मुझे पता चलता है कि कंप्रेसर डिफेक्ट है या पीसीबी डिफेक्ट है। इसे कनेक्ट करें यूवीडब्ल्यू में और कनेक्ट करने के बाद हमें मशीन को एमसीबी से ऑन करना है और रिमोट से भी ऑन करना है। ऑन करने के बाद हमें इसे इधर रख कर कुछ टाइम वेट करना है। वेट करने के बाद अगर मशीन ऑन होता है, ऑन होने के बाद इस डिवाइस में लाइट ब्लिंक होगा। अगर लाइट ब्लिंक होता है तो मतलब हमारा पीसीबी ओके है, सप्लाई छोड़ रहा है। अगर नहीं होता है तो पीसीबी ख़राब है। क्या आपको इस डिवाइस का नाम पता है? अगर पता है तो कमेंट करिए और लाइक शेयर ज़रूर करिए।